हेलो दोस्तों, मैं आपको जो दिखाने जा रहा हूँ वो टच एंड ट्रेड कंपनी का एम्पलीफायर है जो STK 4141 4141 वाला स्टेरियो एम्पलीफायर है। और उसको मैंने ये केस में फ़िट कर दिया है, बहुत अच्छी तरह से फिट हो गया है। और ऐसा उसका बोर्ड है जो आप देख सकते हैं, टच एंड ट्रेड कंपनी का है और बहुत अच्छा, उसका साउंड भी बहुत अच्छा है। मुझे ऐसे टच एंड ट्रेड कंपनी की आइटम ज़्यादा पसंद आती है, तो उसको मैंने उसमें सेट कर दिया है। उसमें मैंने 15015 5 एम्पियर का ट्रांसफार्मर लगाया है और बाजू में ये 12 वोल्ट DC के लिए मैंने लगाया है। और ये यहाँ वॉल्यूम और सब ऐसे सेट कर दिया है। तो मैं उसका साउंड टेस्ट आपको दिखाऊंगा, सुना के बताऊंगा। मुझे तो बहुत अच्छा ये पसंद आता है, आशा रखता हूँ आपको भी उसका साउंड बहुत अच्छा पसंद आएगा। तो मैं उसका साउंड टेस्ट करके आपको सुनाता हूँ। ये फैन, इसका पीछे का लूप है। अभी मैं ऑन करता हूँ उसको।
तो दोस्तों बहुत अच्छा सॉन्ग था, मैंने पहली बार सुना। तो ये STK 4141 वाला बहुत अच्छा परफॉर्मेंस दे रहा है ये टावर स्पीकर पर, इसलिए मैंने ये आपको सुना के दिखाया। मैंने भी टावर स्पीकर बस पहली बार उसको टेस्ट किया, जो क्योंकि अभी बनाए हैं मैंने नए, और दूसरे में बनाने वाला हूँ टावर स्पीकर ज़्यादा वॉट वाले। तो अभी ये अच्छा परफॉर्मेंस दे रहा था। तो ये मेरा वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट में दिखाना, और ये स्पीकर का साउंड और एम्पलीफायर का साउंड कैसा लगा वो भी कमेंट में लिखना। थैंक यू फॉर वॉचिंग माय वीडियो।